हेलो शेखर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। शेखर जी, आपका फ़ोन आया है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। किसी को आपसे बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो शेखर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। शेखर जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। हेलो शेखर जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है, किसी को आपसे बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो शेखर से प्लीज़ पिक अप द कॉल, प्लीज़ पिक अप द कॉल।